हम आपसे ये कहना चाहते हैं कि कुछ दिनों के लिए आप अपना कारोबार बंद कर लें तो अच्छा रहेगा। वाह, मैं बोल लूं, हम जो इतना रुपया पानी की तरह आप लोगों पर पाते हैं वो इसलिए कि आप हमसे आकर बोल रहे कि हम अपना धंधा बंद कर दें। अरे होगा पावरफुल, हमने बड़े बड़ों के पावर ढीले कर दिए। कमिश्नर, इस इलाके में एक ही आदमी पावरफुल है और वो है शमशेर सिंह, ठाकुर शमशेर।